चलिए दोस्तों, आज हम मॉक टेस्ट कंडक्ट करा रहे हैं और अभी बच्चे यहाँ पर सभी बैठे हुए हैं और सभी को हमने एक सेट दे दिया है। अब रेडी करने के लिए आपको हम जैसे ही बोलेंगे 1 2 3 आपको रेडी कर देना है, ठीक है। 1 2 3 स्टार्ट। कुछ लोगों के सवाल थे कि ऑटो स्क्रॉल होता है कि नहीं होता, तो इतना पैसेज आपका रहेगा कि आपको स्क्रॉल करने की जरूरत नहीं रहेगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 लगभग 9-10 लाइन रहेंगी, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा आप 5-6 लाइन टाइप कर पाएंगे, उससे ज़्यादा कर ही नहीं पाएंगे, तो स्क्रॉल करने की आपको आवश्यकता ही नहीं है, ठीक है। तो फर्जी के सवाल के चक्कर में आप लोग मत पड़िए। तो देख सकते हैं यहाँ पर इनकी 37.8 आई, 109 बार बैक स्पेस, 2 गलत है, 16.6 88 बार बैक स्पेस, नॉट क्वालिफाइड, और बॉर्डर पे 23। चलिए और मेहनत करिए अभी। तो दोस्तों, आप लोग भी अपना ग्रुप में टाइपिंग दीजिए, 2-4 लोग 5 लोग मिल के एक जगह जहाँ पर भी हो, या फिर आप किसी के भी आसपास जहाँ पे सेंटर हो वहाँ पे जाके कर लीजिए, या सभी लोग मिलकर किसी एक लोग के घर पर कर लीजिए। जहाँ भी करें उससे थोड़ा बहुत आपका जो डर होगा वो गायब हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।